Okay, good morning everyone. So today we'll be starting with the basic functions. Yesterday humne dekha tha ki kaise Excel is really important, how it is useful to us in many of the spheres for finance, be it personal finance management or be it to large MNCs. Now, just before starting with the basic functions and everything today, I will just like to share a few things. Like Excel mein, if you need help anywhere, for example, if you are working upon something, if you're working upon a model in Excel, and obviously we come across a lot of questions, ya fir kuch errors aa jate hain, whatever it is, so how you can get help, how you can seek help. So there are different ways of seeking help if you are an Excel user, or even in the fact aap kuch data analysis pura kar rahe ho. So usme many places, in many spheres, you might face certain issues. So being in a real world, and nowadays yahan pe itna zyada people are focusing towards data analytics, how you can seek this kind of help? So there are 3-4 ways which I have jotted down, which through which you can actually seek help. One of which is obviously Google. Aap kuch bhi, approximately you can say 80% of your problem is solved, whatever it is solved by Google. So any problem which you have faced in your Excel while doing any of the Excel questions, or maybe while making any model or anything, you, whatever problem you face, 80% of the problem will be solved by Google itself, right? So just write the what. And isme kya hota hai na, whenever you are searching for something, be very specific. Okay, it's very important that you are very specific. So aap kuch bhi search karte ho, you get the output for that very simply, and 80% around your problem is solved using Google. The second is support.office.com, which is again a forum of which is offered by the Microsoft itself. So yahan pe it is support. I'll just show you all office.com. This provides a very great platform for whatever you want to, or whatever help you need and you're searching for. This provides a really good platform. Jahan pe aap agar koi bhi MS Office related koi bhi problem face karte ho, be it in Excel, be it in Word, whatever, you just type your help, whatever you need, your problem over here, and you get the solution for that. So it's really simple in that manner. support.office.com, you all can just write it down somewhere. Okay. I think thoda problem hai network ka. So never mind, let's just wait, let it get downloaded if it happens. Okay. Maybe there's some issue. You all can search for it, or support.office.com. If you all search for it, so aap logo ko ek pura page milega jahan pe bahut sare options rahenge. You can click on Excel, different Microsoft tools will be there. You can click on Excel and whatever problem you have, wahan pe get help ka option rehta. You can just click on whatever you have, whatever problem you're facing, just click on that and you can easily get help for that particular problem. So this is the second way of actually getting some help if you need. And the third way are different public forums. Okay, so there are different public forums, you all can just write it down. One of it is excelforum.com. excelforum.com, ye ek hai. Ek hai stackoverflow.com. ye dono aise forums hai jahan pe you can again, something wherein you can solve a lot of problems, not only related to Excel, but related to many other programming languages. I don't know why it's not loading on my laptop right now, but you all please try it down. Aap logo ke laptop mein surely it will work. Just type down excelforum.com or stackoverflow.com. These are the two forums. You'll have to maybe make an account for yourself. And yahan pe when you... So yahan pe kaun aapko help karte hai? Yahan pe hamare jaise hi log, generally these people are Excel or analytics enthusiasts who are, you know, finding out some of their time to, you know, solve
people's queries, and उनको मजा आता है ये करके. It's not maybe not their main job to do. उनका main job कुछ और है, but they are very excited and they are very enthusiastic about these particular analytics softwares and tools. So उन लोग ये वाला थोड़ा अपना time निकाल के solve करते. So what, like while you are searching in these particular platforms, be really specific about your problem. आपका क्या expectation है about the output? So suppose I am expecting my output to look like a particular way, तो वो आपको बताना है. अगर आप कुछ कर रहे हो और आपकी स्क्रीन में कोई एरर आ रहा है, तो स्क्रीन शेयर द स्क्रीनशॉट, वहां पे शेयर स्क्रीनशॉट के ऑप्शंस भी रहते हैं. सो यू कैन शेयर द स्क्रीनशॉट ऑफ योर स्क्रीन, वॉट एवर यू आर सीइंग, एंड टेल द वर्जन ऑफ द सॉफ्टवेयर यू आर यूजिंग, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो बी वेरी स्पेसिफिक एंड आपको एंड बी रियली काइंड. ऑब्वियसली वेन एवर यू आर आस्किंग फॉर हेल्प, बी रियली काइंड. Because वहां पे there are people who are, as I mentioned, it's not their main job, it's something that they are doing out of interest. Okay, and lastly is your YouTube is a very good, again a very good platform where you can seek help. And obviously if not all of these four above, if not working, you can even phone your some friend or someone who is working in finance sector, or obviously we also have our forums. So these are different platforms where you can seek help if you are facing in any kind of tool. ये सारे forums के बारे में जानना is very important, क्योंकि somewhere or the other you end up facing a problem and ये सारे जगह से हमें काफी ज्यादा help मिलता है. Okay, so now moving back to where we left yesterday. Yesterday we were working, हमने सीखा था self referencing कैसे करते हैं, कैसे हम एब्सोल्यूट करते हैं डॉलर साइन यूज करके. व्हाट इज रिलेटिव रेफरेंसिंग? रिलेटिव रेफरेंसिंग इज जहां पे हमारा कॉलम नंबर, कॉलम लेटर्स एंड रो नंबर्स चेंज हो सकते हैं. यू कैन ड्रैग इट डाउन एंड इट विल चेंज. नीचे ड्रैग करने से रो नंबर्स चेंज होंगे, राइट लेफ्ट ड्रैग करने से योर कॉलम लेटर्स विल चेंज, राइट? ऑल्सो वन मोर थिंग, इट्स अ वेरी वेरी गुड habit that you rename your sheets. It's really really important that you do that. You will see that whatever I share, whatever I do, all my sheets are always renamed. It's a very good coding habit, or you can say analytical habit, that you do rename all your sheets. उससे क्या होता है ना, आप लोगों को पता है हर sheet में क्या content है, and renaming your workbook very nicely. तो ये एक बहुत अच्छा convention है जो आपको follow करना चाहिए. It is not only for Excel, but all the tools which you will be learning so on. Also, हमने different tabs किए थे last class. एक tab होता है contextual tabs. What are contextual tabs? Contextual tabs are tabs which are really specific. For example, अगर आप यहाँ देखो मेरे screen पे, if I insert ये पूरे में, if I use a table. If for this entire thing, this entire table which I have, I'll explain this table to you all. If I insert a table over here. So I just click on this table. तो ये टेबल एक इंसर्ट हो गया, ठीक है? यहाँ पे एक टेबल इंसर्ट हो गया. यहाँ पे क्या एक अलग से टैब आ गया टेबल डिजाइन का. सो बेसिकली नाउ व्हाट आई कैन डू इज आई कैन फॉर्मेट माय टेबल इन व्हाटएवर मैनर आई वांट टू. यहाँ पे देर आर डिफरेंट स्टाइल्स व्हिच आई कैन पुट इन टू दिस टेबल. इफ यू डू यू वॉन्ट अ हेडर रो और डू यू डोंट वॉन्ट अ हेडर रो? हेडर रो इज आपका फर्स्ट रो. Do you want branded rows? What are branded rows? Branded rows are basically alternative rows are colored. जैसे कि आप देख रहे हो कि ये alternative rows जो है वो blue colored है. So these are branded rows. Similarly, do you want branded columns? अगर मैं इस पे टिक करूँ तो देखो alternative columns colored हो गए. So these are different options which are there. ये कैसे आया? जब मैंने table insert किया, the moment I move my cursor out of the table, देखो ये वाला टैब इज गॉन नाउ. सो दीज टैब्स आर नोन एज कॉन्टेक्चुअल टैब्स. देयर आर टैब्स व्हिच विल बी रिलेटेड टू चार्ट्स एंड सिंबल्स. व्हाटएवर यू ऑब्जेक्ट बेसिकली यू आर यूजिंग इन योर एक्सेल, उसका जो टैब स्पेसिफिक टू दैट ऑब्जेक्ट खुलता है उसको हम कॉन्टेक्चुअल टैब्स बोलते हैं. ओके, सो आई डोंट वॉन्ट एनी टेबल राइट नाउ, सो आई जस्ट रिमूव द टेबल फॉर द टाइम बीइंग. Now let us move, it's fine, contextual tab hum kisko bolte hai. So now let us move to the basic functions which are there, which we'll be learning. Before that, I'll just explain, quickly explain this particular data which we have here. So this data is ek sales data hai. You have order date and you can see pura data 2018 and 2019 ka hi hai. I hope all of you have downloaded this file I have shared yesterday. To 2018-2019 ka data hai ye.
there are different regions, east, west, central, जहाँ पे ये sale occur हुए हैं. These are different representative names, मतलब names of the people who are making these sales. Then this is the item. Item जो भी आपने बेचा है, pen, pencil, binder, pen set. So there are different items mentioned. And then we have the units. So units is basically कितना units हमने यहाँ पे sell किया है. So these are the different units which are mentioned. Then we have the unit price, price of each single unit, and then we have the total sales जो हम लोग अभी बनाएंगे, right? So these are the different data. And how many rows do we have? We have 44 rows over here. So it's a small data set which I have taken just for practicing, just for understanding. Obviously, you will be dealing with a large data set, obviously. Okay. So, यहाँ पे कुछ कुछ हम अब क्या कर सकते हैं, अपने डेटा में कुछ कुछ फॉर्मेटिंग कर सकते हैं. जैसे कि ये यूनिट प्राइस है, तो यूनिट प्राइस को हम चेंज कर सकते हैं करेंसी में. हाउ टू डू दैट, सिलेक्ट द एंटायर कॉलम एंड होम टैब में यहाँ पे आ जाओ करेंसी में. सो करेंसी में आप क्लिक करोगे. आई डू नॉट वॉन्ट इट टू बी इन रुपीज. सपोज इफ यू वॉन्ट इट टू बी इन डॉलर, तो यहाँ पे आपके पास डॉलर का भी ऑप्शन है. इफ यू वॉन्टेड टू बी इन यूरोस, आप यूरोस में भी चेंज कर सकते हो, पाउंड में भी चेंज कर सकते हो. सो आई एम चेंजिंग इट, कीपिंग इट इन डॉलर्स. आई वॉन्ट टू टेक टू डेसिमल प्लेसेस. अगर आपको इंक्रीज करनी है, सो यू हैव इंक्रीज डेसिमल प्लेस फ्रॉम हियर, डिक्रीज डेसिमल प्लेस फ्रॉम हियर. ठीक है, बेसिक फॉर्मेटिंग मैंने इसमें डाल दिया. नाउ टोटल सेल्स हम कैसे निकालेंगे, टोटल सेल्स वैल्यू कैसे होगा, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड. हमने कल सीखा है टू इंसर्ट अ पर्टिकुलर फॉर्मूला, व्हाट डू वी डू, वी यूज अ इक्वल टू साइन. इक्वल टू साइन यूज करने के बाद व्हाट आई एम डूइंग, यूनिट्स मल्टीप्लिकेशन के लिए वी यूज दिस स्टार साइन. ठीक है, सो देयर आर डिफरेंट मैथमेटिकल ऑपरेशंस व्हिच यू कैन परफॉर्म. एडिशन के लिए प्लस यूज करते हो, माइनस के लिए यू हैव दैट माइनस साइन, डिविजन के लिए यू हैव दिस फॉरवर्ड स्लैश. दिस फॉरवर्ड स्लैश इज देयर, देख लो, दिस इज फॉर डिविजन. मल्टीप्लीकेशन के लिए हम ये स्टार साइन यूज करते हैं फॉर मल्टीप्लीकेशन. आई जस्ट जूम इन टू माई स्क्रीन. ओके, सो मल्टीप्लीकेशन के लिए हम ये यूज करते हैं. एंड टू दी पार, समथिंग टू दी पार के लिए हम ये वाला साइन, इसको हम कैरेट सिंबल बोलते हैं. तो विद दिस वी यूज फॉर द टू दी पार साइन. ठीक है, तो दिस मल्टीप्लाइड यूनिट प्राइस मल्टीप्लाइड बाई यूनिट हमारा आंसर आ जाएगा टोटल सेल्स का. नाउ यहाँ पे डू वी नीड टू मेक एनीथिंग फिक्स, डू वी हैव टू मेक दिस फिक्स, नॉट रिक्वायर्ड. हमें क्या करना है, हमें इसे नीचे स्क्रोल डाउन करना है, राइट, हमें इसे नीचे स्क्रोल डाउन करना है. तो नीचे स्क्रोल करने से क्या हो जाएगा, E3 F3 E4 F4 एंड सो ऑन. सो कॉलम्स एब्सोल्यूट करने का जरूरत है क्या, नहीं, क्योंकि हम ऐसे भी इसको राइट ड्रैग नहीं करेंगे. We just have to drag it down. So, yahan pe it's not required. What do you do is take your cursor on the bottom right side and you just double click. The moment you double click, wo pura apne aap populate ho jayega till the very end of it. Okay, till the very end of it. This is how you can simply make your total sales, calculate your total sales. Okay, now let us learn about few of the logical functions, logical operators. What are logical functions and logical operators in Excel? तो आप कोई भी क्वेश्चन जब पूछते हो, लॉजिकल का मीनिंग क्या है, लॉजिकल मतलब आप जब भी क्वेश्चन पूछ रहे हो तो उसका आंसर आपको यस या नो में मिलना चाहिए, ट्रू या फॉल्स में मिलना चाहिए. दैट इज योर लॉजिकल क्वेश्चन. तो लॉजिकल क्वेश्चन पूछने के लिए यू हैव टू यूज अ लॉजिकल फंक्शन और यू एंड यू कैन यूज लॉजिकल ऑपरेटर्स एज वेल. ठीक है, तो एक्सेल में भी वी हैव क्वाइट अ फ्यू लॉजिकल फंक्शंस एंड लॉजिकल ऑपरेटर्स व्हिच वी विल बी लर्निंग. सो लेट्स से सपोज यहाँ पे लेट अस आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस. आप देख रहे हो कि यहाँ पे यूनिट्स है हमारे पास, यूनिट प्राइस है, टोटल सेल्स है. तो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन इज द टोटल सेल्स ग्रेटर दैन 500. ठीक है, इज टोटल सेल्स ग्रेटर दैन 500, ये मैंने एक क्वेश्चन पूछा है कि कौन कौन से कॉलम, कौन कौन से रोज में मेरा टोटल सेल्स ग्रेटर देन 500 आ रहा है. दिस इज अ क्वेश्चन व्हिच आई हैव आस्क्ड, इज टोटल सेल्स ग्रेटर देन 500. तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, देयर इज अ फंक्शन कॉल्ड इफ फंक्शन. देयर इज अ फंक्शन कॉल्ड इफ फंक्शन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन इन एक्सेल. जब भी आप कोई फंक्शन लिखते हो तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले इक्वल टू का साइन देना होता है.
ठीक है, इक्वल टू का साइन देने के बाद यू राइट डाउन व्हाट एवर फंक्शन यू वांट टू यूज. हमें यहाँ पे क्या फंक्शन यूज करना है, इफ फंक्शन यूज करना है. सो आई विल बी जस्ट राइटिंग इफ यहाँ पे, एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इफ वो भी आ जाते हैं. देखो, चेक्स वेदर अ कंडीशन इज मेट. If it is met, it returns one value true and another value false. So if the condition is true, तो आपका value आएगा true. If the condition is false, तो आपका output आएगा false. ठीक है? This is your if statement. This is your if statement. So what I will do is logical test. यहाँ पे logical test, जैसे ही आप parenthesis open करोगे, bracket open करोगे, वैसे ही जितने arguments चाहिए, what are the arguments, कोई भी function जब आप लिखते हो, कोई भी फंक्शन एक्सेल में जब आप लिखते हो, तो उसके अंदर आपको कुछ इनपुट डालने पड़ते हैं टू गेट द आउटपुट. ऑब्वियसली आपको आउटपुट अपने आप ऑटोमेटिकली नहीं मिलेगा अनलेस एंड अंटिल यू गिव सर्टेन इनपुट टू इट, राइट? तो हमें कुछ इनपुट देना पड़ेगा टू गेट द फाइनल आउटपुट. तो यहाँ पे व्हाट कैन बी द व्हाट आर द इनपुट्स रिक्वायर्ड. द फर्स्ट इनपुट रिक्वायर्ड इज अ लॉजिकल टेस्ट. व्हाट इज अ लॉजिकल टेस्ट? लॉजिकल टेस्ट इज द क्वेश्चन और द कंडीशन जो हमें सेटिस्फाई कराना है या नहीं कराना. तो यहाँ हमारा कंडीशन क्या है, दैट द टोटल सेल्स वैल्यू शुड बी ग्रेटर देन 500. दिस इज आवर कंडीशन, दिस इज आवर कंडीशन. सो व्हाट वी विल डू इज हम कौन सा सेल सिलेक्ट करेंगे, हम ये वाला सेल सिलेक्ट करेंगे. जस्ट गिव अ राइट क्लिक एंड वो अपने आप आपका कर्सर राइट सेल में लेफ्ट सेल में चला जाएगा. जस्ट गिव अ लेफ्ट क्लिक. तो ये क्या होगा, हमारा ये वाला जो पर्टिकुलर सेल है, सेल G2 should be greater than 500. This is our condition. Total sales should be greater than 500. This is our condition. If this is true, देखो ये हमारा logical test हो गया. अब हम क्या करेंगे, comma देंगे. The moment you give comma, you move to the next argument. You move to the next argument. अब क्या बोला है, देखो your next argument यहाँ पे brackets में है. अब देख रहे हो next argument brackets में है, whereas यहाँ पे it's not in brackets. ब्रैकेट्स में होने का ये मतलब होता है कि दिस आर्ग्यूमेंट इज नॉट कंपल्सरी. अगर आप इसको नहीं भी दोगे तो भी आपको कोई ना कोई वैल्यू मिल जाएगा. दिस आर्ग्यूमेंट इज नॉट कंपल्सरी, दिस इज व्हाट यू आर ट्राइंग टू से. तो चलो हम दे देते हैं, वी वांट ट्रू इन दिस केस. अगर हमारा ये सही हुआ सो इट विल रिटर्न ट्रू, इट विल रिटर्न ट्रू. अगर हमारा ये फॉल्स हुआ, इसको हम कोटेशंस में देंगे. कोटेशंस में क्यों देंगे आप समझो, कोटेशंस में जनरली आप जब आगे पढ़ोगे, हम लोग करेंगे बहुत सारे फंक्शंस, तो कोट्स में हम जब भी कुछ देते हैं उसको या तो हम बोलते हैं कि वो कैरेक्टर डेटा है, कैरेक्टर स्ट्रिंग है. व्हाट इज अ कैरेक्टर स्ट्रिंग? यू यूज नंबर्स, राइट? 24, 25, 26, दीज आर नंबर्स. My name, Shivangi Agarwal, actuators, Excel, all of these are words, these are characters. So you have to put it in within the quotations, right? So yahan pe jo true word hai, that is also a string jo hame chahiye, jo output hame chahiye as a character string. So usko hum kaise denge? Quotations mein denge. And then we have false. Value if false. Iska kya matlab hai? Agar ye wala condition satisfy kar rahe hai, अगर ये वाला कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है तो आपका आंसर ट्रू रहेगा. अगर ये वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो आपका आंसर रहेगा फॉल्स. एंड वी क्लोज द पैरेंथेसिस. क्लियर है? क्लियर है? सो वी जस्ट क्लिक ऑन एंटर एंड वी आर गेटिंग फॉल्स. व्हाई? बिकॉज दिस इज लेस दैन 500. सो व्हाट वी डू, कैन वी ड्रैग दिस डाउन नाउ? क्या होगा, ड्रैग करने से सब कुछ सेम रहेगा, खाली ये G2, G3 हो जाएगा, G4 हो जाएगा एंड सो ऑन. दैट इज व्हाट वी वांट. सो वी विल जस्ट ड्रैग दिस. देख लो यहाँ पे ट्रू आ रहे हैं हमें, 500 से ग्रेटर है, सो वी आर गेटिंग अ ट्रू. ओके ओके, सो दिस इज हाउ वी यूज अ इफ स्टेटमेंट. दिस इज अ लॉजिकल फंक्शन विच वी आर यूजिंग. नॉट द नेक्स्ट फंक्शन ओवर हियर विच वी कैन यूज इज सपोज यहाँ पे हमें एक और चीज देखना है. यहाँ पे हमने ट्रू फॉल्स किया, ट्रू फॉल्स के बदले मुझे कुछ और चाहिए था, तो वो भी हमें मिल सकते हैं. सो डिड मेरा क्वेश्चन अभी हो गया है, डिड यूनिट्स सोल्ड इज ग्रेटर देन 20. सो इज डिड द यूनिट सोल्ड इज ग्रेटर देन
220 ये मेरा क्वेश्चन है व्हिच आई एम आस्किंग. ओके, डिड द नंबर ऑफ यूनिट्स सोल्ड इज ग्रेटर देन 20 और नॉट, दिस इज माय क्वेश्चन व्हिच आई एम आस्किंग. अगेन वी कैन यूज एन इफ फंक्शन यहां पे. अगेन वी कैन यूज एन इफ फंक्शन यहां पे. व्हाट शुड बी द लॉजिकल टेस्ट नाउ? व्हाट शुड बी द लॉजिकल टेस्ट? ये हमारा यूनिट्स का कॉलम है. दिस शुड बी ग्रेटर देन 20. इसको हम सिलेक्ट करेंगे, इसको हम सिलेक्ट करेंगे एंड वी कैन राइट ग्रेटर देन 20 कॉमा. इफ इट इज ग्रेटर देन 20 तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं यस इट इज ग्रेटर देन 20. देख लो, आप एक स्टेटमेंट भी लिख सकते हो इंस्टेड ऑफ अ वर्ड, आप एक सेंटेंस भी लिख सकते हो. तो अगर ये कंडीशन ट्रू होगा, दिस विल बी द आउटपुट विच यू विल गेट. अगर ये कंडीशन फॉल्स होगा तो हमें क्या चाहिए? दैट नो इट इज, यहाँ पे कॉमा दे देती हूँ यस के बाद, नो इट इज लेस देन 20. We'll close the bracket. Again, I'm giving the entire thing into quotes क्योंकि this is a character string which I want as an output. तो पहले वाले में ये 20 से बड़ा है, so what should be the output which I should get? Yes, it is greater than 20. This should be the output which I should get. Okay, so I'll just again drag this down. See, जहाँ जहाँ पे भी no है, these two cases we are getting no. It is less than 20. ठीक है. Now another question. अगर हमें Excel provides us to ask more than one question in one function itself. तो if function में मुझे एक से ज्यादा question अगर पूछना है. For example, now my question is that is cost greater than 500. Cost की जगह मैं sales कर देती हूँ because sales है ये. So if sales greater than 500 and region is maybe east and region is east, ठीक है, is sales greater than 500 and region is east, ये मेरा question है जो मैंने पूछा है. ठीक है, ओके. सो यहाँ पे टू क्वेश्चंस इन वन पर्टिकुलर क्वेश्चन ओनली. सेल्स अब हमें चाहिए 500 से ग्रेटर एंड रीजन हमें चाहिए ईस्ट. तो अगेन हम स्टार्ट तो इफ फंक्शन से ही करेंगे, बट मेरा जो लॉजिकल टेस्ट होगा वो अब उसमें दो क्वेश्चन साथ में जाएंगे. टोटल सेल ग्रेटर देन 500 भी जाएगा और रीजन ईस्ट भी जाएगा. अब यहाँ क्या होता है ना, एक्सेल प्रोवाइड्स अस टू न्यू फंक्शंस एंड और, दो और फंक्शंस हमें देते हैं लॉजिकल फंक्शंस एंड और. एंड फंक्शन क्या हो जाता है कि आपके सारे कंडीशंस एंड के अंदर आप जितने भी कंडीशंस डाल रहे हो सब सेटिस्फाई होने चाहिए, तब आपका आंसर आएगा ट्रू. ट्रू एंड ट्रू विल गिव यू ट्रू, करेक्ट. एक भी कंडीशन उसमें अगर फॉल्स होता है, एक भी कंडीशन उसमें अगर फॉल्स होता है तो आपका आउटपुट क्या आ जाता है? फॉल्स. तो यहाँ देखो, यहाँ हमें क्या चाहिए कि दोनों कंडीशंस मीट कराने हैं. हमें दोनों कंडीशन जब मीट कराना है तो हम क्या यूज करेंगे? एंड. एंड में क्या लिखा है देखो, चेक्स वेदर ऑल आर्ग्यूमेंट्स आर ट्रू एंड रिटर्न्स ट्रू इफ ऑल द आर्ग्यूमेंट्स आर ट्रू. सो इफ ऑल द आर्ग्यूमेंट्स जो भी आप उसके अंदर डालो, ऑल द कंडीशंस जो भी आप उसके अंदर डालो, अगर वो ट्रू है तो आपका आउटपुट भी क्या आएगा? ट्रू आएगा. सो व्हाट आर माय लॉजिकल कंडीशंस ओवर हियर? सबसे पहला कंडीशन है सेल्स का वैल्यू शुड बी ग्रेटर देन 500. ये मैंने लिख दिया, ये मेरा लॉजिकल फंक्शन वन है, ये मेरा लॉजिकल कंडीशन वन है, करेक्ट. नेक्स्ट मेरा लॉजिकल कंडीशन यहाँ पे क्या है कि रीजन, ये वाला रीजन शुड बी ईस्ट. तो मैं क्या लिखूंगी? कॉमा.
कॉमा कॉमा दे दे के वी कैन गिव सी एंड, जैसे मैंने एंड लिखा ये फंक्शन लिखा, आप एक फंक्शन के अंदर फंक्शन लिख रहे हो, याद रखना इफ इज अ फंक्शन एंड इज अ फंक्शन, वी आर राइटिंग एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन. तो एंड के अंदर देखो दिस इज द लॉजिकल कंडीशन वन कि ये बड़ा होना चाहिए 500 से. दूसरा लॉजिकल फंक्शन, दूसरा लॉजिकल कंडीशन हमारा ये है कि रीजन शुड बी इक्वल टू ईस्ट. दिस शुड बी इक्वल टू व्हाट? ईस्ट. नाउ कैन यू सिंपली राइट ईस्ट यहाँ पे? विल यू गेट द रिजल्ट? विल यू गेट द रिजल्ट? लेट्स सी. जस्ट सिंपली हमने इक्वल टू ईस्ट लिख दिया, हमें ईस्ट ही चाहिए, शुड बी इक्वल टू ईस्ट. तो ये जो हम यूज करते हैं ना ग्रेटर दैन, इक्वल टू, अगर कहीं पे लेस देन है तो लेस देन इक्वल टू, ग्रेटर देन इक्वल टू, ये सब भी आप यूज कर सकते हो. तो आप ग्रेटर देन इक्वल टू कैसे यूज करोगे? ग्रेटर देन के साथ इक्वल टू साइन, ठीक है, लेस देन के साथ इक्वल टू साइन. तो ये सारा चीज जब आप यूज करते हो, दीज आर ऑल लॉजिकल ऑपरेटर्स, दीज आर ऑल लॉजिकल ऑपरेटर्स. इफ फंक्शन एंड फंक्शन और फंक्शन जो हम लोग करेंगे, दीज आर लॉजिकल फंक्शन, दीज आर लॉजिकल ऑपरेटर्स, ठीक है. सो दिस इज ईस्ट. अगर ये ईस्ट है एंड 500 से बड़ा है तो हमें आउटपुट में चाहिए ट्रू, हमें आउटपुट में चाहिए ट्रू, या फिर हमें आउटपुट में चाहिए फॉल्स. देख लो, ठीक है, या फिर वी कैन कीप दिस एज येस और नो, वी कैन कीप दिस एज येस और No also. जो भी आपको रखना है. Clear? तो दोनों कंडीशन जब सेटिस्फाई होगा, ये हमने एंड के अंदर डाला है, जब दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होगा तब हमारा आउटपुट आएगा येस, अदरवाइज नो. देखो देर इज एन एरर, नेम एरर. नेम एरर क्यों आ रहा है? देखो यहाँ पे नेम एरर क्यों आ रहा है? बिकॉज दिस इज एन इनवैलिड नेम विच वी हैव गिवन ईस्ट. मैंने क्या बोला था? जो भी कैरेक्टर स्ट्रिंग हम देंगे हमें उसे कोट्स में देना होता है. सो व्हेन यू गिव इट इन कोट्स, व्हेन यू गिव इट इन कोट्स, देन ओनली यू विल गेट योर आंसर. क्या आया? नो. क्यों नो आया? क्योंकि आपका ईस्ट रीजन ईस्ट है. सो दिस कंडीशन इज ट्रू, दिस कंडीशन इज ट्रू, बट आपका सेल्स 500 से ग्रेटर है क्या? नहीं. सो दैट इज व्हाई यू आर गेटिंग अ नो. Why? Because both these conditions are not satisfied. Both these conditions are not satisfied. ठीक है, I'll just drag this down. देखो यहाँ पे we are getting a yes. क्योंकि आपका region is east, region is east, and sales is greater than 500. Sales is greater than 500. Is it clear to everyone? Is this clear to everyone? If के अंदर एंड यूज करा. सिमिलरली आप एक और कंडीशन, अगर मैं आपको बोलूं, एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं कि इज आइटम पेन और पेंसिल, इज आइटम आइटर पेन और पेंसिल. मैं काम करती हूँ इस पूरे को मैं रैप टेक्स्ट करती हूँ. देखो रैप टेक्स्ट, इससे क्या होगा? ऑल माय थिंग्स विल फिट इन, ऑल माय थिंग्स विल फिट इन वन सिंगल सेल, ठीक है. क्लियर? रैप टेक्स्ट क्या मैंने पूरे रो को सिलेक्ट करके. ओके, सो यहाँ पे द क्वेश्चन इज दैट इज आइटम आइदर पेंसिल और पेन. अगर पेंसिल है तो भी ट्रू चाहिए, यस चाहिए, अगर पेन है तो भी यस चाहिए. दोनों में से कुछ एक ही हो पाएगा, दोनों तो साथ में हो नहीं पाएगा. तो हम क्या करेंगे? इफ स्टेटमेंट अगेन. अब जब आपको कोई भी एक कंडीशन सेटिस्फाई करना है, सपोज आउट ऑफ 5 कंडीशन कोई भी एक कंडीशन जब सेटिस्फाई करना है तो हम और फंक्शन यूज करते हैं, तो हम और फंक्शन यूज करते हैं. कोई भी एक कंडीशन, देखो क्या लिखा हुआ है, चेक्स वेदर एनी ऑफ द आर्ग्यूमेंट्स आर ट्रू एंड रिटर्न्स ट्रू और फॉल्स, रिटर्न्स फॉल्स ओनली इफ
all the arguments are false. So the difference between and or is, and का मतलब कि all the conditions should be true. अगर सब true होंगे तो true आएगा. अगर कोई भी एक condition false है तो output क्या आ जाएगा? Output क्या आ जाएगा? अगर कोई भी एक condition false है तो false. और में क्या होता है? और function में क्या होता है कि सारे में से कोई भी एक अगर true है तो output क्या आता है? True. अगर सारे false है तो ही आपको false मिलेगा. And or, ठीक है. तो और में अगेन हम लोग का लॉजिकल यहाँ पे कंडीशन क्या होगा, दैट द आइटम यहाँ पे देख लो, आइटम जो है हमारा शुड बी इक्वल टू, अगेन हम लोग कोट्स में लिखेंगे पेंसिल, और इट शुड बी इक्वल टू पेन, और इट शुड बी इक्वल टू पेन. अगर ट्रू है तो हमें चाहिए यस, अगर फॉल्स है तो हमें चाहिए नो. देखो क्लियर, आई जस्ट क्लिक ऑन एंटर एंड वी गेट द आंसर. तो यहां पे देखो यस क्यों आ रहा है, बिकॉज दिस इज पेंसिल. यहाँ पे नो क्यों आ रहा है, बिकॉज दिस इज बाइंडर. मतलब दोनों conditions नहीं सेटिस्फाई हो रहे, दोनों conditions नहीं सेटिस्फाई हो रहे, पेंसिल भी नहीं है और पेन भी नहीं है, दोनों नहीं हो रहा तभी नो आ रहा, फॉल्स आ रहा. क्लियर? ऑलराइट, दिस इज हाउ यू यूज डिफरेंट लॉजिकल फंक्शंस एंड ऑपरेटर्स. ओके, इज दिस क्लियर टू एवरीवन? सो नेक्स्ट वी मूव टू सम ऑफ द काउंट फंक्शन. तो ये सेम डेटा मैंने यहाँ पे भी लिया है, इसको भी मैं थोड़ा एडिट कर दूंगी, एनी चेंजेस इनटू करेंसी. अच्छा, करेंसी में चेंज करने का एक शॉर्टकट होता है, अगर आप इस पूरे को सिलेक्ट करो, कंट्रोल शिफ्ट फोर. Control Shift 4. मेरा ये although किस में चेंज हुआ, रुपीज में, बिकॉज बाय डिफॉल्ट हमने क्या सेट कर रखा है, करेंसी मेरे उसमें बाय डिफॉल्ट रुपीज है, अगर आपके में डॉलर्स है तो वो डॉलर्स में चेंज होगा. सो जस्ट चेंज इट इनटू डॉलर. कंट्रोल शिफ्ट 4. एवरी डे सम ऑफ द एक दो शॉर्टकट्स हम सीखेंगे एंड वो आपको या तो आप लिख के रखो समवेयर, आई विल गिव यू द एंटायर लिस्ट ऑफ शॉर्टकट्स एनीवे, बट एवरी डे वी विल ट्राई टू लर्न सम ऑफ द शॉर्टकट्स. ओके, सो इससे आपका करेंसी में अपने आप चेंज हो गया. नाउ वी हैव काउंट फंक्शंस. काउंट फंक्शंस में हम लोग तीन मेजर फंक्शंस सीखेंगे, काउंट ए एंड काउंट इफ. ये तीन फंक्शन हम सीखेंगे. उसके लिए लेट अस आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस. व्हाट आर दीज क्वेश्चंस अगेन? पहला क्वेश्चन मेरा होगा how many deals in the table. How many deals in the table? ये होगा मेरा पहला question. कितने सारे deals मैंने अपने question में किए, मैंने अपने data में किए. Now यहाँ पे it is very simple. आप लोग grab करके देख सकते हो कि अच्छा यहाँ पे 44 deals, 44 तक है. First column को अगर आप ignore करो 43 deals आ जाएंगे आपके, ठीक है. But जब when you have a very large data set, तो obviously it becomes simple to use a function for that instead of doing the entire thing, right? तो मेरा पहला question is how many deals in the table. दूसरा question हम लोग जो पूछेंगे is how many sales deals in this table. एक और लिख लो, how many deals in the table. In this we'll use count a function and we'll see what is the difference between count function and count a function. Hum teen function sikhenge, count a count if. Ye teen function hum aaj isme sikhenge. ठीक है, सो वी हैव हाउ मेनी डील्स इन द टेबल,
using the count 8. And third we have over here is how many sales deals, question mein niklo, how many sales deals sold more than 40 units. ये मेरे तीन क्वेश्चन है, मैं इन तीनों को राइट अलाइन कर देती हूँ. देख लो मैंने इसको राइट अलाइन किया है. देखो मैं इन तीनों क्वेश्चंस को देख लो एक बार, मैं कैसे इसको राइट अलाइन कर रही हूँ. राइट अलाइन कर रही हूँ तो ऐसे ये प्रॉपरली एकदम अलाइन हो जाएगा. दीज आर माई क्वेश्चन, हियर आई विल पुट माई आंसर्स. ओके, here I will put my answers. So the first answer over here. सबसे पहला वाला देखो, question is how many deals in the table. इसके लिए हम लोग use करेंगे count function. इसके लिए हम लोग use करेंगे count function and we'll simply कोई भी एक row आपको, column आपको select करना है, आप simply उसको suppose हम order date select कर लेते हैं, चलो या फिर sales select कर लेते हैं, sales select कर लेते हैं. नीचे ड्रैग करने के लिए देखो मैंने सिलेक्ट किया एक से ज्यादा सेल को सिलेक्ट करने के लिए फंक्शन में हम क्या करते हैं, ऐसे ड्रैग करते हैं. तो देखो एक से ज्यादा सिलेक्ट हो गया और वी यूज अ शॉर्टकट जिसे मैंने इस पे क्लिक किया, कंट्रोल शिफ्ट डाउन. जब आप सिलेक्ट करोगे तो आपका पूरा चीज सिलेक्ट हो जाएगा. कंट्रोल शिफ्ट डाउन, जस्ट क्लोज द ब्रैकेट एंड एंटर. आपका काउंट आ गया 43. कंट्रोल शिफ्ट डाउन. यहाँ पे जब मेरे टेबल की स्टार्टिंग में है मुझे लास्ट सेल में जाना है तो क्या आप ड्रैग कर करके जाओगे? नहीं. स्क्रोल कर करके जाओगे? नहीं. क्लिक ऑन कंट्रोल डाउन. कंट्रोल डाउन करने से देखो आप सीधा लास्ट वाले सेल में आ जाओगे. डाउन आ रहे. कंट्रोल राइट एरो, कंट्रोल अप एरो, कंट्रोल लेफ्ट. अगर आप कंट्रोल शिफ्ट डाउन करते हो तो उससे आपका पूरा कॉलम सिलेक्ट हो जाता है. कंट्रोल शिफ्ट डाउन करने से, ठीक है. दीज आर द बेसिक शॉर्टकट्स. सो 43 आ गया एज डिजायर्ड. नाउ डू द सेम थिंग. अब होता क्या है ना, फॉर एग्जाम्पल हमारा डेटा कभी भी परफेक्ट नहीं होता. देर आर ऑलवेज सम मिसिंग वैल्यूज इन द डेटा सेट. सो फॉर एग्जाम्पल मेरा कोई भी पर्टिकुलर सेल इज मिसिंग. सपोज ये वाला सेल मेरा मिसिंग है तो यहाँ पे क्या हो गया, 42 आ गया. सो बेसिकली व्हाट इज हैपनिंग इन काउंट फंक्शन, हमारा जो ब्लैंक सेल था वो काउंट हुआ क्या? वो काउंट नहीं हुआ. नाउ लेट अस यूज द फंक्शन काउंट ए. Counts the number of cells in a range that are not empty. So again, I will select this particular entire. Let us do one thing. मैं आपको एक और चीज यहाँ पे दिखा देती हूँ. यहाँ पे count function को use करके count में क्या लिखे, counts the number of cells in a range that contains numbers. अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, देखो मैंने ये नंबर्स वाला कॉलम सिलेक्ट किया था तो हमारा आउटपुट आया था 42. ये ब्लैंक सेल है, 43 आया था, ब्लैंक सेल को इग्नोर कर दिया, 42 आ गया, राइट. इफ आई सिलेक्ट दिस कॉलम, क्या इसमें नंबर्स लिखे हुए? नहीं. इसमें क्या लिखे हुए? टेक्स्ट लिखे हुए. सो इफ आई सिलेक्ट दिस एंटायर कॉलम मेरा आंसर क्या आ रहा है, देखो 0. सो काउंट फंक्शन कैन ओनली काउंट न्यूमेरिक सेल्स. सिमिलरली अगर मैं काउंट ए यूज करूं, काउंट ए मैं देख लू किसमें यूज कर रही हूँ, रेप नेम्स में यूज कर रही हूँ. इसमें इफ आई यूज काउंट ए तो मेरा आउटपुट देखो प्रॉपरली आएगा 43. So count A can use to calculate, to count both text and numbers. Count में खाली numbers, numeric cells count कर सकते हो जहां पे भी numbers दिया हुआ है. Count A में आप दोनों numbers and text
दोनों कैलकुलेट कर सकते हो. और ब्लैंक सेल्स यहाँ पे भी इग्नोर होगा. क्या लिखा होता है? नॉन एम्प्टी सेल्स. नॉन एम्प्टी सेल्स का मतलब है ब्लैंक सेल्स यहाँ पे भी इग्नोर होगा. क्लियर? क्लियर? काउंट काउंट एट. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन ओवर हियर इज हाउ मेनी डील्स सोल्ड मोर देन 40 यूनिट्स. तो यहाँ पे कंडीशन लग गया, मुझे काउंट करना है ऑल दोस नंबर ऑफ सेल्स, ऑल दोस नंबर ऑफ सेल्स यहाँ पे जहां पे यूनिट इज ग्रेटर देन 40. सो एक कंडीशन लग गया, द कंडीशन इज द यूनिट्स शुड बी ग्रेटर देन 40. दिस इज माय कंडीशन. ऑलराइट, दिस इज माय कंडीशन. सो आई विल यूज अ फंक्शन कॉल्ड काउंट इफ. काउंट इफ, काउंट इफ, काउंट इफ में देखो क्या लिखा है. काउंट द नंबर ऑफ सेल्स विद इन अ रेंज दैट मीट द गिवन कंडीशन. सो इफ द कंडीशन इज मेट देन ओनली उसको हम काउंट करेंगे. इफ द कंडीशन इज मेट देन ओनली वी विल काउंट दैट पर्टिकुलर सेल. तो इसमें सबसे पहला इज द रेंज. वॉट इज दिस रेंज यू आर टॉकिंग अबाउट? द रेंज विच यू वॉन्ट टू काउंट. द रेंज विच यू वॉन्ट टू काउंट. सपोज मुझे यहाँ पे क्या काउंट करना है बताना, यहाँ पे कौन सी रेंज को हमें काउंट करना है, हमें कौन से रेंज को काउंट करना है इन द यूनिट बॉक्स, सॉरी इन द चैट बॉक्स, हमें कौन सी रेंज को काउंट करना है. मैंने आंसर बता दिया, हमें यूनिट्स को काउंट करना है, हमें यूनिट्स को काउंट करना है. राइट, यूनिट शुड बी ग्रेटर देन 40 बोला है ना. हमें देखना है कि कितने सारे डील्स में देयर वर 40 यूनिट्स, मोर देन 40 यूनिट्स. तो हमें यूनिट, दिस कॉलम इज आवर मेन कॉलम, दिस कॉलम इज आवर मेन कॉलम, है ना. तो हम क्या करेंगे, हम इस पूरे रेंज को सिलेक्ट कर लेंगे, यूनिट्स वाले कॉलम को, कंट्रोल शिफ्ट डाउन, ठीक है, कॉमा, क्राइटेरिया. Your criteria should be that these values should be greater than 40. अब अगर मैं यहाँ पे greater than 40 लिख देते हैं, चलो it should be great. ये हमारा criteria होना चाहिए ना. हमने इस function में ऐसे लिखा था, ऐसे लिखा था हमने इस function में, yes or no? I'll close the bracket, I'll hit enter. I'm getting a error. There is a problem in the formula. What is this problem that they're talking about? यहाँ पे देखो in the criteria, in the criteria, ये जो मैंने greater than 40, जब आप खाली greater than 40 लिखते हो तो Excel expect करता है कि इसके पहले आप कुछ दोगे, what should be greater than 40? यहाँ पे मुझे देखना है हर एक सेल के लिए, जो भी सेल 40 से greater है उसको count करना है. तो जब मुझे एक रेंज ऑफ सेल्स में क्राइटेरिया अप्लाई करना है, जब मुझे एक रेंज ऑफ सेल्स में क्राइटेरिया अप्लाई करना है, सो आई विल गिव इट इन कोट्स, आई विल गिव इट इन कोट्स. व्हाट विल हैपन, व्हाट विल हैपन, इस पूरे रेंज ऑफ सेल्स में के लिए ये वाला क्राइटेरिया अप्लाई करेगा. तो हर एक सेल पे वो चेक करेगा कि वेदर दिस इज ग्रेटर देन 40. If this is greater than 40, तो हम लोग उसको काउंट कर लेंगे. 95 greater than 40, yes, 1, 2, 3, ये वाला, 4, 5 and 6. So, जब एक range of cells के लिए criteria apply करना है, you always give it within the quotes. ठीक है, all right? And now you are getting the answer as 26. So, there were 26 total deals which were made, जहां पे your number of units sold was greater than 40. एक फंक्शन होता है काउंट इफ्स. काउंट इफ्स, काउंट इफ्स में आप एक से ज्यादा कंडीशन डाल सकते हो. सपोज हमें चाहिए यूनिट्स शुड बी ग्रेटर देन 40 एंड आइटम शुड बी पेंसिल. हाउ मेनी सेल्स वर मेड वेर आइटम वॉज पेंसिल एंड नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड वॉज ग्रेटर देन 40. तो आप क्या करोगे, यू विल सिलेक्ट यूनिट्स वाला कॉलम जैसे हमने अभी किया, ग्रेटर देन 40 जैसे हमने कोट्स में लिखा वैसे लिखोगे. फिर कॉमा देने के बाद दूसरा चीज होता है क्राइटेरिया रेंज 2. देखो क्राइटेरिया रेंज 2, क्राइटेरिया रेंज 2 क्या हो जाएगा, हमारा आइटम वाला कॉलम
एंड हमारा क्राइटेरिया वापस से क्या हो जाएगा, इक्वल टू पेंसिल. और ये पूरा चीज इक्वल टू पेंसिल को हम किस में लिखेंगे, कोट्स में लिखेंगे पूरे चीज को, क्योंकि आपको पूरे में वो वाला, पूरे रेंज में वो वाला चीज अप्लाई करना है. लेट्स ट्राई टू डू इट, एक बार कर लेते हैं क्विकली. यूनिट्स शुड बी ग्रेटर देन 40. देख लो यहाँ फॉर्मूला बार में भी फॉर्मूला आता है. सो ऐसा नहीं कि मैं नीचे देख के टाइप कर रही हूँ, मैं ऊपर यहाँ देख के टाइप कर रही हूँ. एंड देन माय क्राइटेरिया रेंज टू इज आइटम्स. आइटम्स वाला कॉलम मैंने पूरा सिलेक्ट किया, देख लो आइटम्स वाला पूरा मैंने कॉलम सिलेक्ट किया. एंड देन दिस शुड बी इक्वल टू पेंसिल. I'll just click on enter. कितना values है, 8. So 8 ऐसे values है, sales है, जहां पे item is also pencil and your unit sold is greater than 40. ठीक है, count ifs. तो मैम एक बार फिर से explain कर दो count ifs. Count ifs mein only one condition you can apply. If you want to apply more than one condition, you use count ifs. तो मैंने क्या किया, पहले जैसे ये वाला condition लगाया था count ifs में, same वैसे ही लगाया इधर भी. ठीक है, ये same है. अब एक और condition लगाने के लिए आप simply वापस से same चीज करो, comma देके item वाला column select करो and greater. अब यहाँ पे equal to pencil में देखो मैंने क्या किया, बाहर में quotes डाला है. क्यों? क्योंकि पूरे रेंज के लिए जब भी कोई क्राइटेरिया अप्लाई करना होता है आप पूरे में कोट्स डालते हो. जैसे यहाँ पे देखो ग्रेटर देन 40 पूरे में कोट्स है, वैसे ही इक्वल टू पेंसिल में पूरे में कोट्स है. क्लियर? क्लियर? ठीक है. सो दिस इज योर काउंट इफ्स, दिस इज योर काउंट इफ्स. Sale units greater than 40 and item is pencil. Okay, this is my fourth question. Now we'll move to some of the very important numeric functions of Excel. So again, I'm using the same data. What are the numeric functions? Numeric functions हमारे पास होते हैं जैसे सम, सम इफ, एवरेज. तो यहाँ पे हम लोग क्या क्या फंक्शंस पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे. सम, सम इफ इज अगेन जस्ट लाइक काउंट इफ. सम इफ अगेन समथिंग एग्जैक्टली लाइक काउंट इफ. देन वी हैव एवरेज. एवरेज का भी एवरेज इफ होता है, एवरेज इफ होते हैं. ठीक है, सो दीज आर द फंक्शंस वी फर्स्ट टॉक अबाउट टुडे. तो अगेन लेट अस आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस ओवर हियर. सबसे पहला क्वेश्चन इज टोटल, टोटल क्वांटिटी ऑफ ऑल द सेल्स. तो टोटल हमने कितने यूनिट्स अपने पूरे डेटा में, टोटल हमने कितना यूनिट्स बेचा है वो हम देखेंगे इधर. दिस इज आवर फर्स्ट क्वेश्चन. सो माय सेकंड क्वेश्चन इज टोटल सेल्स made by, total sales made by representative Jones and item should be pencil and pencil item. So my question is total amount of sales made by Jones for item pencil. For item pencil. ठीक है, दिस इज माय सेकंड क्वेश्चन. एंड माय थर्ड क्वेश्चन इज व्हाट इज द एवरेज सेल्स मेड. ठीक है, व्हाट इज द एवरेज सेल्स मेड. सो आई हैव थ्री गुड क्वेश्चंस ओवर हियर. ठीक है, आई हैव थ्री क्वेश्चंस ओवर हियर.
Control X is for cut. Control X is for cut. Control V is for paste. Control V is for paste. ठीक है, Control V is for paste. तो यहाँ पे अब हम जल्दी से देख लेते हैं. सबसे पहले तो टोटल क्वांटिटी ऑफ सेल्स, मतलब कि टोटल यूनिट्स हमने कितना बेचा है, तो इसके लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, सम फंक्शन. सम फंक्शन, सम फंक्शन में जितना भी आप नंबर्स कुछ भी डालोगे उस पूरे का क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा. सो आई विल बी कैलकुलेटिंग द सम ऑफ दीज एंटायर यूनिट्स व्हिच आई हैव ओवर हियर. ऑल द यूनिट्स, कंट्रोल शिफ्ट डाउन, मेरा सम ऑफ ऑल द यूनिट्स आ गया. सो दीज मेनी यूनिट्स, these many units, 2121 units were sold. 2121 units were sold. ठीक है, ठीक है. एक और चीज होता है known as auto sum. Auto sum. तो इसमें क्या होता है ना, ये सपोज मेरा, इसको मैं एक बार के लिए फ्रीज कर देती हूँ, टॉप रो. तो ये मेरा क्या है, यूनिट्स का कॉलम था, यूनिट्स का कॉलम था. मुझे इस पूरे यूनिट से कॉलम की सम निकालना है, जो मैंने यहाँ पे निकाल दिया 2121. अनदर वे ऑफ डूइंग इट इज यूजिंग अ शॉर्टकट कॉल्ड ऑल्ट इक्वल टू. ऑल्ट इक्वल टू, जैसे देखो यहाँ पे जब मैं ऑल्ट इक्वल टू करूंगी तो अपने आप क्या आ गया, सम ऑफ द इंटायर कॉलम. देख लो, ऑल्ट इक्वल टू खाली मैंने उस सेल में किया, इस पूरे कॉलम का सम आ गया. ठीक है, पूरे कॉलम का सम आ गया. आई यूज द शॉर्टकट कंट्रोल प्लस इक्वल टू. सो बेसिकली कंट्रोल इक्वल टू, ऑल्ट इक्वल टू, सॉरी. ओके, अनदर वे, येस्टरडे आई वॉज टीचिंग समथिंग एज स्टेटस बार. यहाँ पे मैंने बोला था ना स्टेटस बार होता है. तो स्टेटस बार क्या होता है, जब आप एक ग्रुप ऑफ सेल्स, रेंज ऑफ सेल्स सिलेक्ट करते हो, सपोज यहाँ पे आप एक पूरा रेंज ऑफ सेल्स जो ही सिलेक्ट कर रहे हो, तो यहाँ ना कुछ कुछ न्यूमेरिकल्स आते हैं. देखो क्या क्या आ रहे हैं, सम, मैक्सिमम, मिनिमम, काउंट, एवरेज. ठीक है, सो एवरेज कितना आ रहा है, सम कितना आ रहा है. अब अगर आपको इसको मॉडिफाई करना है, सपोज आपको खाली सम चाहिए, आपको ये सारी चीजें नहीं चाहिए, तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करो, स्टेटस बार पे राइट क्लिक करो, यू विल गेट ऑल द आउटपुट्स व्हिच यू नीड. काउंट मुझे नहीं चाहिए, एवरेज मुझे नहीं चाहिए, आई जस्ट वांट सम. देखो न्यूमेरिकल काउंट, मुझे जस्ट मैक्सिमम मिनिमम अगर चाहिए तो उस पर टिक किया हुआ है, सम चाहिए खाली तो सम पे भी टिक किया हुआ है. सपोज मुझे ये भी नहीं चाहिए, मैक्सिमम मिनिमम भी नहीं चाहिए, मुझे काउंट चाहिए खाली, मुझे खाली काउंट चाहिए. देखो देयर इज टू थिंग, काउंट एंड न्यूमेरिकल काउंट. काउंट एंड न्यूमेरिकल काउंट का डिफरेंस अब आप लोगों को पता चल रहा होगा. न्यूमेरिकल काउंट का आंसर देखो 43 दिखा रहे, काउंट का आंसर 44 दिखा रहे, क्योंकि न्यूमेरिकल काउंट में ये वाला जो यूनिट्स वाला सेल है इसको काउंट नहीं कर रहे. ठीक है, इसको काउंट नहीं कर रहे. तो सपोज मुझे खाली ये दोनों चाहिए, सो सी यू जस्ट गेट काउंट एंड सम, दिस इज योर स्टेटस बार. क्लियर है, ऑटो सम, सम फंक्शन, alt equal to and status bar. ठीक है, now next question over here is total sales by Jones for item pencil. So your item should be pencil and the sales should be made by whom? Jones. उसका पूरा मुझे total तो मुझे निकालना है. Jones ने over the year pencil item का कितना total sales किया, तो मुझे sum चाहिए किसका, सम मुझे किसका चाहिए, टोटल सेल्स वाले कॉलम का सम चाहिए, टोटल सेल्स वाले कॉलम का सम चाहिए. मेरे कंडीशंस कितने हैं, दो. एक कंडीशन है कि रेप शुड बी जोन्स, दूसरा कंडीशन है दैट आइटम शुड बी पेंसिल. तो दो कंडीशन है, सो दो कंडीशन, एक से ज्यादा कंडीशन होता है तो हम यूज करते हैं सम इफ्स. सम इफ्स, ठीक है, सो आई विल यूज सम इफ्स यहां पे. सम इफ्स, सम इफ्स में देखो
इसको यूज करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है देन काउंट इफ्स. हमने काउंट इफ्स किया था, उससे थोड़ा डिफरेंट है सम इफ्स. सम इफ्स में क्या बोल रहा है, सबसे पहला सम रेंज. गौतम टेल मी व्हाट इज आवर सम रेंज, किसका सम करना है हमें यहाँ पे. मैम टोटल सेल्स का. टोटल सेल्स का हमें सम करना है. वेरी गुड. सो आई विल जस्ट सिलेक्ट द एंटायर कॉलम. आई विल सिलेक्ट द एंटायर कॉलम. ठीक है, कॉमा. क्राइटेरिया रेंज वन. There are two criterias which we have. One is representative should be Jones, item should be pencil. So criteria range one कौन सा हुआ, ये वाला representative वाला. So I will select ये Jones. I will select ये Jones वाला पूरा column. Sorry, representative वाला पूरा column I will select. Right? What is my criteria one? जो इस पे मैं इस कॉलम पे मुझे क्राइटेरिया लगाना है. क्या क्राइटेरिया लगाना है मुझे, क्या क्राइटेरिया लगाना है. दैट दिस शुड बी इक्वल टू जोन्स. ऑलराइट, दिस शुड बी इक्वल टू जोन्स. एंड व्हाट इज माय क्राइटेरिया टू. माय क्राइटेरिया टू इज आइटम शुड बी पेंसिल. तो क्राइटेरिया रेंज टू में हम ये वाला रेंज सिलेक्ट करेंगे. हम ये वाला रेंज सिलेक्ट करेंगे. ठीक है, हम पेंसिल वाला पूरा रेंज, आइटम वाला पूरा रेंज सिलेक्ट करेंगे. एंड देन दिस शुड बी इक्वल टू पेंसिल. क्लियर. ऐसे आप कितने सारे भी क्राइटेरिया डाल सकते हो. एंड क्लोज द ब्रैकेट, हिट एंटर. आपका आंसर क्या आया, 363.7. इसको मैं चेंज कर देती हूँ करेंसी में. सो टोटल सेल्स मेड बाय जोन्स फॉर आइटम पेंसिल वाज 363.7. नाउ वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पे. सपोज बाय मिस्टेक इस वाला रेंज में, इस पूरे रेंज में लेट अस सपोज मैंने यहां से सिलेक्ट किया होता आइटम से, बाकी सबको मैंने इधर से सिलेक्ट किया बट इसको मैंने आइटम से सिलेक्ट किया होता. फॉर एग्जाम्पल, तो बेसिकली आई एम सिलेक्टिंग वन एक्स्ट्रा सेल. आई गेट अ एरर क्योंकि ऑल दीज रेंजेस, ये जो ऑल दीज रेंजेस यहाँ पे है should be of equal length. Number of cells selected should be equal. इसीलिए मुझे error आ रहा है. Same अगर हम count में भी करते, count ifs में तो भी error हमें मिलता. तो यहाँ पे we'll select from D2. ठीक है. Okay. Next question is what is the average sales made? Very simple, you can use the function average of the entire column sales. Chicken. And answer kya hai hamara, 456. Chicken. So this is your average sales made. Similarly, you have average ifs. Average if, for example, question hota, what is the average sales made by Jones? तो हम लोग को average करना है इस column का. हमारा criteria क्या है? Representative should be Jones. ठीक है, एकदम same जैसे हमने sum if किया वैसे average if भी आप कर सकते. Clear? ठीक है. नेक्स्ट कुछ और भी जो फंक्शंस है, बेसिक फंक्शंस जो और है हमारे, न्यूमेरिकल फंक्शंस, इंपॉर्टेंट फंक्शंस है मैक्स, मिन, स्मॉल, लार्ज, स्मॉल. ठीक है, ये हमारे कुछ और फंक्शंस है. तो अगेन आई लास्ट अ फ्यू क्वेश्चंस. पहला क्वेश्चन है सपोज मेरा, What was the best?
what was the best sales made, second worst sales made, third question rakhti hu, second best sales made. ठीक है, सो दीज आर अ फ्यू क्वेश्चंस व्हिच आई एम आस्किंग, दीज आर अ फ्यू क्वेश्चंस व्हिच आई एम आस्किंग, दीज आर अ फ्यू क्वेश्चंस. बेस्ट सेल्स मतलब मैक्सिमम सेल्स क्या था, कैसे निकालेंगे, मैक्स फंक्शन, मैक्स फंक्शन, मैक्स ऑफ दिस एंटायर क्वालिटी, मैक्स फंक्शन, मैक्सिमम कितना सेल्स हमने किया है, मैक्सिमम हमने 1879.06 का सेल्स किया. वर्स्ट सेल्स मिनिमम हमने कितना सेल्स किया है, सो मिनिमम ऑफ दिस एंटायर थिंग, मिनिमम ऑफ दिस एंटायर थिंग 9.03 का खाली हमने मिनिमम सेल किया है, वर्स्ट सेल हमारा इतना था. एंड ये हो गया मैक्सिमम मिनिमम, फिर हमारे पास है सेकंड बेस्ट सेल्स में, हमें सपोज निकालना होगा सेकंड बेस्ट या थर्ड बेस्ट, तो वो हम कैसे निकालेंगे, उसके लिए हम यूज करते हैं लार्ज फंक्शन, लार्ज फंक्शन. देखो रिटर्न्स द kth लार्जेस्ट वैल्यू इन द डेटा सेट, kth लार्जेस्ट वैल्यू इन द डेटा सेट, फॉर एग्जाम्पल फिफ्थ लार्जेस्ट, फोर्थ लार्जेस्ट एंड सो ऑन. तो सपोज मुझे सेकंड लार्जेस्ट चाहिए, आई विल सिलेक्ट दिस एंटायर अगेन, ब्रैकेट खोलूंगी मैं, पहला इज व्हाट इज योर एरे, एरे मतलब रेंज ऑफ सेल्स, सेल रेंज, सो दिस इज माय एरे, टोटल सेल्स, टोटल सेल्स के, के का मतलब आपको कौन सा नंबर, सेकंड हाईएस्ट, थर्ड हाईएस्ट, तो मुझे यहाँ पे सेकंड हाईएस्ट निकालना, एंड आई क्लोज द ब्रैकेट, आई हैव 1619. This is the second best sales name. Similarly, अगर मुझे second worst निकालना होता तो मैं क्या use करती, small function. Exactly in the same manner I can use small function. Clear? Clear? ठीक है. Okay. So next, after this, a very, very important function which we'll do today. This is the last function for today which we are doing, which is VLOOKUP, a function which is used a lot, VLOOKUP. Ab yahan pe na mujhe table diya hua hai, dekh lo. For all the items jo bhi hai, mere table mein khali 5 items hai, binder, desk, pen, pen set and pencil. तो ये जो 5 आइटम्स हैं, इनके कॉरेस्पॉन्डिंग सप्लायर नेम्स गिवन है. जैसे बाइंडर इज सोल्ड बाय एबीसी, मतलब हम किसी से लेते हैं और फिर हम बेचते हैं ना, तो हम बाइंडर किससे लेते हैं, एबीसी से. हम डेस्क लेते हैं डीटीएल से एंड सो ऑन. तो यहाँ पे अब मुझे पूरे टेबल में सप्लायर नेम्स भी एड करना, सप्लायर नेम्स भी एड करना. तो इसके लिए हम यूज करेंगे वी लुकअप, वर्टिकल लुकअप. आई हैव टू लुकअप इन दिस पर्टिकुलर टेबल. पेंसिल है हमारा आइटम, देख लो हमारा आइटम इज पेंसिल, हमें पेंसिल ढूंढना है, पेंसिल को ढूंढना है इस टेबल में, एंड देन वी हैव टू टेक आउट कॉरेस्पॉन्डिंग सप्लायर फॉर पेंसिल विच इज टीएनएल, विच इज टीएनएल. सो आई विल राइट VLOOKUP. This is a very, very important function, a function which is used and asked a lot by the examiners, by the interviewers. So it's a very important function. अब देखो VLOOKUP में सबसे first thing which they ask is the lookup value. Lookup value मतलब कि I actually have put it in a very simple terms, and ये थोड़ा kiddish भी लग सकता है आपको. आपको करना क्या है, यू एज अ सपोज एक बच्चे को आप बुलाओ, आप बच्चे को बोलो कि यहाँ पे हर एक के बगल में उसका सप्लायर नेम लिखना है,
तो वो बच्चा क्या करेगा, सबसे पहले तो देखेगा कि यहाँ पे क्या लिखा है, पेंसिल। इस पेंसिल को वो ढूंढेगा इस टेबल में, फिर वो क्या देखेगा कि पेंसिल के बगल में क्या लिखा हुआ है, टीएनएम। तो वो यहाँ फिर क्या लिख देगा, टीएनएम। दिस इज द प्रोसेस विच अ चाइल्ड विल फॉलो, करेक्ट है। सेम एक्सेल विल फॉलो। सो वॉट इज योर लुकअप वैल्यू, वॉट वैल्यू डू यू वॉन्ट टू लुकअप इन दिस पर्टिकुलर टेबल, पेंसिल। फर्स्ट तो आप पेंसिल देखोगे ना इस टेबल में, सो आई विल सिलेक्ट दिस पेंसिल, आई विल सिलेक्ट दिस पेंसिल, ठीक है, कॉमा। टेबल एरे, कौन से टेबल में से आप लुकअप कर रहे इस पूरे टेबल में से, आई विल सिलेक्ट दिस इंटायर टेबल, ठीक है। नेक्स्ट, वॉट इज द कॉलम नंबर फ्रॉम विच यू वॉन्ट टू एक्सट्रैक्ट द वैल्यूज फ्रॉम, वॉट इज द कॉलम नंबर जहां से आपको वैल्यू एक्सट्रैक्ट करना है, आपको सेकेंड कॉलम से वैल्यू एक्सट्रैक्ट करना है, तो आई विल राइट टू, आई विल राइट टू, देन कॉमा देके आपको क्या अप्रोक्सीमेट मैच चाहिए या एग्जैक्ट मैच चाहिए, मुझे एग्जैक्ट मैच चाहिए। इसका क्या मीनिंग होता है, जैसे पेन और पेन सेट ऑलमोस्ट सेम है थोड़े बहुत, तो अगर आप अप्रोक्सीमेट मैच करते हो तो उससे क्या होता है, बहुत बार आंसर रॉन्ग आ जाता है, पेन के बदले पेन सेट का आंसर आ जाएगा, पेन सेट के बदले पेन का आंसर आ जाएगा। मुझे चाहिए एग्जैक्ट मैच, तो आप या तो दो चीज लिख सकते हो, आप या तो जीरो लिख सकते हो, उसका मीनिंग होता है फॉल्स, जीरो मतलब फॉल्स, वन मतलब ट्रू। फॉल्स का मीनिंग है यहाँ पे एग्जैक्ट मैच, फॉल्स का मीनिंग है यहाँ पे एग्जैक्ट मैच। आप ट्रू लिखोगे तो उसका मीनिंग आएगा अप्रोक्सीमेट मैच, वन। तो या तो यू कैन राइट जीरो और यू कैन राइट फॉल्स। नाउ वी क्लोज द ब्रैकेट, हिट एंटर, क्या आया पेंसिल की जगह पे टीएनएल आया वो, करेक्ट है। नाउ लेट अस ड्रैग दिस डाउन, देखो यहाँ पे एरर आ रहा है, क्यों एरर आ रहा है, बिकॉज एक मिस्टेक हमने किया है, सेल रेफरेंसिंग का कुछ मिस्टेक हमने यहाँ किया है। दिस इज डी टू, ये डी टू है, जब ड्रैग करेंगे तो हमें डी थ्री चाहिए, डी फोर चाहिए, डी फाइव चाहिए, सो ऑन, ये हमें ऐसे चाहिए, दिस इज फाइन, दिस इज फाइन, ऑलराइट, दिस इज फाइन। बट जब हम ये टेबल एरे कर रहे हैं, ये जब हम टेबल एरे कर रहे हैं, तो ये टेबल एरे जब आप ड्रैग करोगे तो के फोर क्या हो जाएगा, के फाइव, K5 से K6, K7 से K8, क्लियर? क्या ये आपको चाहिए? गौतम, डू यू वॉन्ट टू डू दिस? एनी वन एल्स, डू यू वॉन्ट टू डू दिस? यू वॉन्ट टू कीप दिस फिक्स्ड? यू वॉन्ट टू कीप दिस फिक्स्ड? तो हम इसको क्या करेंगे, एफ एन एफ फोर, दिस वॉज द रीजन दैट वी वर गेटिंग दिस पर्टिक्यूलर एंटर। ठीक है, ठीक है, इसको ब्रैक कर दो। देखो, लेट इज जस्ट मैच आवर आंसर, यहाँ पे बाइंडर है, बाइंडर की जगह पे एबीसी लिमिटेड आ रहा है, विच इज करेक्ट। सो दिस इज हॉबी, दिस इज हॉबी यूज वी लुकअप। आई एम लुकिंग फॉर पेंसिल इन माई दिस टेबल सो दैट आई कैन गेट द सप्लाई ओनली। अब एक डिसएडवांटेज होता है ऑफ वी लुकअप, वन सेकेंड, जस्ट एक डिसएडवांटेज होता है दैट दिस लुकअप वैल्यू शुड बी ऑन द लेफ्ट मोस्ट ऑफ योर टेबल। अगर ये उल्टा होता, अगर यहाँ पे सप्लायर होता, यहाँ पे आइटम होता, तो आप वी लुकअप यूज नहीं कर सकते थे। सो दिस इज अ वेरी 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 बिग disadvantage of VLOOKUP is that your lookup value should always be on the left of the table which you are looking up from. If it is not on the leftmost, not even left, leftmost, leftmost मतलब जो आप table यहाँ select कर रहे हो, जो आप table यहाँ डाल रहे हो, उसके में leftmost होना चाहिए, उसके में leftmost होना चाहिए, clear? Yes, अच्छा।
एक बार एक्सप्लेन करेंगे फिर से, आपने जो इसको एब्सोल्यूट किया। इसको मैंने इसीलिए एब्सोल्यूट किया बिकॉज व्हेन आई वाज ड्रैगिंग दिस डाउन, तो कल मैंने क्या बताया था, अगर आप ड्रैग करोगे, अगर ये एब्सोल्यूट नहीं होगा तो ये K4 क्या हो जाएगा, K5, K6, K7, मतलब ये आपका टेबल चेंज हो जाएगा ना। लेट्स ट्राई अगेन। अगर मैं इसको ड्रैग करती हूँ ऐसे, तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, देखो ये टेबल चेंज हो जा रहा है, यहाँ टेबल चेंज हो जा रहा है, देखो ये टेबल है। यस मैम। सो दिस इज नॉट व्हाट वी वांट, ये टेबल हमें फिक्स रखना है, राइट? तो इसीलिए हम इसको क्या करते हैं, एब्सोल्यूट करते हैं। बट D2 को हमें फिक्स नहीं रखना, D2 कैन चेंज, D3, D4, D5, वही हमने करना है। क्लियर है? यस मैम, थैंक यू। सो जस्ट ड्रैग दिस, क्लियर? Clear to all? This is actually a very very important function जो हम use करते हैं। इस ये जो disadvantage है कि ये left most होना चाहिए, इसका कुछ overcome करने के लिए we use another functions which we'll be learning in our coming class. Now lastly, just 5 more minutes, there are some other functions which are there in Excel which we'll see. These functions are very depends आपका कैसा use है, उस समय ही हम use करते हैं। These are mathematical functions. कुछ important functions मैंने डाल दिए, जैसे mod function. Mod function क्या होता है, देखो it returns the remainder after a number is divided by divisor. For example, 10 को divide करो 3 से, what will be the remainder which you will get, 1. So that is what you will get यहाँ पे। नंबर क्या है, 10, डिवाइजर है 3, सो 10 को डिवाइड करो 3 से, आपका रिमाइंडर आएगा 1, सो आंसर इज 1, दिस इज योर मॉड फंक्शन। कभी कभार जरूरत पड़ जाता है इन फाइनेंशियल मॉडलिंग। पाई, पाई का वैल्यू 3 3 पॉइंट समथिंग ऐसा सा होता है, तो वो पाई का वैल्यू चाहिए आपको, तो खाली पाई लिखोगे, ब्रैकेट क्लोज करो, कुछ नहीं डालना, इनपुट कुछ भी नहीं डालना, जस्ट हिट एंटर, you get the value of pi, 3.141593. आप इसका decimal places भी increase यहाँ से कर सकते हो। Next is absolute. Absolute मतलब कि it returns the absolute value. अगर आपका कोई भी negative value है, negative number है, तो उसका absolute आ जाएगा। Suppose -300 डाला मैंने, तो इसका क्या आ जाएगा, 300. Integer. Integer function returns the integer of a number. Rounds a number down to the nearest integer. So suppose मैंने लिखा 9.99, इसका integer value क्या return होगा, 9, 10 नहीं return होगा, देखो 9 return होगा, क्योंकि क्या लिखा हुआ था, it returns an integer lowest, lower integer, ठीक है, lower integer, so 9.99 का 9 return होगा, 10.99, 10, ठीक है, 10.2, 10, right, this is your integer. एक्सपोनेंशियल इज समथिंग ई टू द पावर, तो ई टू द पावर हमें करना है 2, तो एक्सपोनेंशियल 2 डालेंगे हम, तो हमें आ जाएगा उसका आंसर ई टू द पावर 2. देन वी हैव अ फंक्शन लॉग। लॉग में क्या होता है, आप जैसे लॉग 10 निकाल रहे हो, आप उसका बेस 10 लिख रहे हो, तो लॉग 10 बेस 10, तो लॉग 10 बेस में आप क्या दोगे, सपोज 10 ले लिया, तो आंसर क्या आना चाहिए, फ्योर नो लॉग लॉगरिदम 1, लॉग 10 बेस 10, जब बेस और नंबर सेम होता है तो आपका आंसर हमेशा 1 आता है। सिमिलरली आप कुछ और भी बेस दे सकते हो, सपोज बेस दे दिया हमने 2, आंसर आपका ये आ, ठीक है। नेक्स्ट इज राउंड फंक्शन। राउंड फंक्शन इज बेसिकली आपको अपने नंबर को राउंड करना है, तो आप राउंड फंक्शन यूज करते हो। सपोज आपको 25.786, this is the number you have to round it to one decimal place तक आपको इसको, yes Gautam? मैम मुझे ये पूछना था कि log में हम e लिख सकते हैं? हाँ, उसके बदले सबसे best होता है function ln. There is a function called ln. ln function आपको, ln function natural logarithm देता है, यानी कि बेस ई, तो
टू लिखो ये आपको बेस ई देगा, ठीक है? ओके, नेक्स्ट इज राउंड फंक्शन. राउंड फंक्शन, अगर मुझे कोई भी एक नंबर को राउंड करना है, सपोज इस नंबर को मुझे टू डेसिमल तक राउंड करना है, तो आप नंबर लिखोगे, फिर कितने नंबर ऑफ डिजिट्स आपको चाहिए आफ्टर डेसिमल पॉइंट विच इज टू. तो ये कैसे राउंड होगा, आप लोगों को मालूम है राउंडिंग 56.786 है, ये हो जाएगा 79. फाइव के ऊपर, फाइव या फाइव के ऊपर होने से वो एक नंबर इंक्रीज हो जाता है. सो 56.579. नेक्स्ट इज राउंड अप. राउंड अप कब यूज करते हैं, राउंड अप कब हम यूज करते हैं, देख लो क्या लिखा हुआ है. राउंड अ नंबर अप अवे फ्रॉम जीरो. सो यहाँ पे क्या होता है ना, 67.843 है एंड यू वॉन्ट टू राउंड इट टू टू डेसिमल प्लेसेस. तो देखते हैं इसका आउटपुट क्या था, लिख लो अगर आपको ये नंबर लिखना है तो एक बार. 67.843 I want to round to two decimal places. क्या आया? 67.843 है ना? Two decimal तक क्या आना चाहिए था? 84 ही आना चाहिए था, because this is less than five. पर आपका आंसर क्या आता है? Round up away from zero. तो क्या फिर क्या आ गया? 85. Away from zero, round up. Similarly पूरा opposite होता है round down. 67.865 लिख रही हूँ टू डेसिमल प्लेस पर. ये क्या हो जाना चाहिए? 87 होना चाहिए. अब सुनो, ध्यान से सुनना, ये होना चाहिए 87, पर ये क्या रहेगा? 86 ही रहेगा. देखना 86, क्योंकि अप होना चाहिए था पर अप वो होगा नहीं, डाउन ही है. क्लियर? राउंड अप, राउंड डाउन, राउंड, जनरली वी यूज राउंड फंक्शन ओनली सम प्लेसेस में. जहां सपोज हमें, आप लोग देखते होगे ना, जब आप लोग शॉपिंग करते हो तो उन लोग जनरली राउंड अप करते हैं. जैसे कि आपका कुछ भी रहता है ना, तो वो राउंड अप, जैसे यहाँ पे 843 है, टू डेसिमल तक आप उनको राउंड करने बोलोगे तो वो 84 नहीं करेंगे, वो 85 करते हैं वो हमेशा, क्योंकि ऑब्वियसली दे हैव टू, ये थ्री को लोग छोड़ नहीं सकते ना. So they obviously when you do shopping they round it up, they always round it up. ठीक है, आप चाहोगे round down होगा, आप ये चाहते हो, but they charge you, they do round down. ठीक है, okay. Now lastly today's last function is a percentile function. This is a function which again you might not use it regularly on a regular basis. बट समथिंग विच यू माइट समवेयर फेस. तो इसके दो फंक्शन होते हैं परसेंटाइल. सपोज आपको ये पूरे नंबर्स दिए हुए हैं 1 से लेके 10 तक, ठीक है, 1 से लेके 10 तक आपको कुछ नंबर्स दिए हुए हैं. आपको इसमें से वॉट इज परसेंटाइल, 1 से लेके 100, जैसे कि आपने अपने डेटा को 100 पार्ट्स में डिवाइड करते हो. परसेंटेज क्या होता है, आप 100 से डिवाइड करते हो. आपने अपने पूरे डेटा को अगर 100 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, उसका आपको फर्स्ट पार्ट चाहिए, थर्ड पार्ट चाहिए, फर्स्ट परसेंटाइल, सेकंड परसेंटाइल एंड सो ऑन. तो यहाँ पे देखो, परसेंटाइल जब हम लिखते हैं, व्हाट इज द एरे, दिस इज द एरे एंड मुझे चाहिए सपोज 30th परसेंटाइल, तो मैं 30 नहीं लिखूंगी, आई विल राइट 0.3. बेसिकली जो भी आपको परसेंटेज चाहिए डिवाइड बाय 100, 0 से 1 के बीच में आप खाली एक के को लिख सकते हो, 0 से 1 के बीच में. सो इफ यू वांट 70th परसेंटाइल आप लिखोगे 0.7, 100th परसेंटाइल 0, यू विल राइट 1. ठीक है, यू विल गेट योर आंसर 3.7. सो दिस इज आउट ऑफ दिस एंटायर डेटा, दिस इज योर परसेंटेज. क्लियर? सो दीज आर सम अदर फंक्शन. So for today, we'll be doing these very important, we have done these very important functions. In my next class, we'll continue with some advanced level functions and then we'll move to other topic. Okay. So I will share this file in the drive.
विच यू ऑल आप लोग इसको एक बार फिर से गो थ्रू कर सकते हो. डू यू ऑल हैव एनी क्वेश्चंस फॉर टुडे? एक्सक्यूज मी मैम, मैम ड्राइव लिंक नहीं है मैम मेरे पास.